नमस्कार, बड़ी खबर आ रही है दरभंगा के नगर थाना क्षेत्र से। आपको बता दें कि बीते रात लगभग 12 बजे के आसपास पुलिस को फोन जाता है कि जो गोदाम है उसमें फटाके की आवाज जोर जोर से आ रही है। पूरा मामला हम आपको बता देते हैं। देख सकते हैं सामने कितना भयावह आग लगा हुआ है और खासकर जो दमकल की गाड़ियां हैं मौके पर मौजूद हैं। रात में अचानक से थाने में फूटने लगे फटाके। दरभंगा देर रात नगर थाना परिसर में जब्त फटाके में लगी आग, करीब घंटे भर होता रहा धमाका। पुलिस वाले जान बचाकर थाने से निकले बाहर। फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंचकर आग पर पाई काबू। देर रात दरभंगा नगर थाने के मामले में थाने में माल गोदाम में अचानक भीषण आग लग गई। आग लगने से गोदाम में जब्त पटाखे और बम के धमाके से पूरा इलाका दहशत में आ गया। खुद थाने की पुलिस थाना परिसर से बाहर निकल जान बचाई है। अगल बगल की बात करें तो अगल बगल रिहायशी इलाके होने के कारण आम लोग भी डरे और सहमे रहे। आनन फानन में फायर ब्रिगेड को सूचना दी गई, जिसके बाद छोटे बड़े कई फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंची। टैब जाकर तब बता दें कि तकरीबन 1 से 2 घंटे के करीब मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। बताया जाता है कि आग तकरीबन 11:45 पर लगी थी, जो लगभग 1 से 2 घंटे तक ये आग लगी रही। वहीं थाना के अगल बगल के रहने वाले शंकर कुमार ने हमसे बताया है कि अचानक लगे आग और लगातार हो रहे धमाके से सभी लोग दहशत में और घर से बाहर निकल गए। विशेष कवरेज देखिए, आपको इंटरव्यू सुनाते हैं यहाँ खासकर जो स्थानीय लोग हैं उनसे और इस फायर ब्रिगेड में जो कर्मचारी हैं उनका। अरे बाप रे बाप! छोटे पा का बात से छोड़ा धीरे-धीरे। देर रात्रि लगभग 11:55 में नगर थाना परिषद के एक कमरे में शायद जब्त किए गए पटाखे में अचानक आग लग गई। आग लगने के बाद आवाज इतने जोरों की आवाज आने लगी कि हम लोग डर से जब घर के बाहर निकले तो देखे भीषण आग लगी हुई थी। फिर हम लोग डरे सहमे हुए थे और अग्निशामक केंद्र को फोन किया। अग्निशामक केंद्र की 4-5 गाड़ियां नगर थाना परिषद में पहुंची और करीब मशक्कत के बाद लगभग 1 घंटे में उन्होंने आग पर काबू पाया और आग को बुझाने में सफलता हासिल की। नगर थाना के अंतर्गत ये माल गोदाम है, जिसमें पटाखा रखा हुआ था जो पहले से जब्त किया हुआ था, तो इसमें रखा हुआ था। अचानक इसमें आग लगने की सूचना हम लोग को प्राप्त हुई है। दरभंगा की 6-7 गाड़ियाँ अभी काम कर रही हैं। आग कंट्रोल में है। हमको लगता है कि थोड़ी देर में हम इस पर काबू पा जाएंगे। हाँ, 12:40 में सूचना मिली थी। किनके द्वारा फोन किया गया था? क्या हमारे द्वारा नगर थाना अध्यक्ष के द्वारा यहाँ से सूचना गई थी। क्या लगता है कितना का माल इसमें नुकसान हुआ होगा? लमसम कितना का सामान नुकसान हुआ होगा? अब तो आंकड़ा अभी नहीं बता जा सकता है कि अभी माल गोदाम के अंदर कितना माल था। अभी अंदर में थोड़ा स्मोक ज़्यादा है, आग फ्लेम डाउन हो गया है। इसमें रवाइश वगैरह थी क्या? जी, पटाखा था क्या? हाँ, पटाखा था जो कहीं से जब्त करके रखा हुआ था, उसी में अचानक आग लगी है। अब हम उसको पता करते हैं कि इसमें आग कैसे लगी। बिजली लाइन तो इसमें था नहीं, जैसे लोग बता रहे हैं। फिर हम लोग देख के पता करके बताते हैं कि इसमें क्या काम माल खाना था, काम खाना था। कितनी देर के बाद आग पे काबू पाया गया? लगभग 1 घंटा लगा हम लोग को आग पे काबू पाने में। थोड़ा सा इसका फिनिशिंग बाकी है, हम लोग काम में लगे हैं। और अपना शुभ नाम क्या हुआ? ऐसा भूषण सिंह, फायर स्टेशन।